बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं सफदर महमूद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मिस्टर इंजीनियर इन कश्मीर। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेके हाज़िर हुआ हूं जिसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि इमरजेंसी लाइट के अंदर क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है और आप उसको किस तरीके के साथ मरम्मत कर सकते हैं। दोस्तों, चलते हैं आज की इस वीडियो की जानिब। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये मेरे पास एक इमरजेंसी लाइट है और इसके अंदर प्रॉब्लम यह है कि ये अब ऑन नहीं होती। जब हम इसको पावर देते हैं तो ऑन हो जाती है। जैसे हम इसकी पावर को उतारते हैं, जैसे हम इसकी लीड को निकालते हैं तो फ़ौरन से ऑफ हो जाती है। ये आप देख सकते हैं, ये भी ऑन है क्योंकि हमने इसकी पावर दी हुई है। ये इसका सेंसर वाला बटन है, ये देखिए ऑन हो रही है। यानी कि जब हम इसकी केबल को स्विच के अंदर लगाते हैं तो ऑन हो जाती है और जैसे हम निकालते हैं फ़ौरन से ऑफ हो जाती है। हालांकि होना ये चाहिए कि ये रिचार्जेबल होती है तो इसको ऑन होना चाहिए। कैपेसिटी ख़त्म हो जाए तो उस वक्त ये प्रॉब्लम आती है। ये अब देखें, मैंने जैसे ही निकाला फ़ौरन से ऑफ हो गई है। इसके अंदर प्रॉब्लम ये है कि इसके अंदर एक बैटरी होती है। अभी हम उस बैटरी को चेक करते हैं, आया वो बैटरी ठीक है या प्रॉब्लम कर रही है। तो सबसे पहले हमने इसके स्क्रू ओपन कर लेने हैं। ये इसके स्क्रू लगे हुए हैं बैक साइड पे। उसके बाद हम इस कवर को उतारेंगे क्योंकि कुछ स्क्रू जो है वो इस कवर के अंदर होंगे। ये इसके हम तीनों स्क्रू को उतार लेते हैं। तो दोस्तों, मेरी कोशिश यही होती है कि मैं तफसील के साथ वीडियो आपके लिए लाया करूं ताकि कोई ऐसा पॉइंट ना हो कि आप लोग सोचने में मजबूर हो जाएं ये पता नहीं किस तरीके के साथ किया है। तो अभी ये आप देख रहे हैं, ये इसका कवर है जो कि उतारना थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि ये बिल्कुल फिक्स हुआ होता है। इसके अंदर लॉक होते हैं और आम आदमी को नहीं पता होता और ना ही इसके अंदर कोई सामने ऑप्शन होती है खुलने की। तो इस पर थोड़ी ज़ोर आजमाई करनी पड़ती है, लेकिन एहतियात के साथ, ऐसा ना हो कि ये बिल्कुल इसका कवर टूट जाए, शीशा इसका टूट जाए। ये देख सकते हैं इसके अंदर छोटी छोटी लाइटें लगी हुई हैं। ये इसके दो स्क्रू हैं। अभी हम इनको उतारेंगे। इन स्क्रू को उतार के इसके नीचे देखेंगे बैटरीज वगैरह होंगी, बल्कि ये जो छोटे स्क्रू हैं ये तो सिर्फ ऊपर वाली ये चिप लगी हुई है इसके हैं, इसके नीचे भी स्क्रू होंगे। ये देख सकते हैं इसके नीचे भी स्क्रू हैं। ये आप देख सकते हैं, ये ओपन हो चुकी है और इसके अंदर दो बैटरीज मौजूद हैं। ये 4 वोल्ट की बैटरी होती है। अभी हम इसको मीटर की मदद से चेक करते हैं क्या बैटरीज ठीक है या इनके अंदर प्रॉब्लम है। ये जैसा कि मैंने आपको बताया, ये 10 की रेंज के ऊपर मैंने रखा है इसको और ये 4 वोल्ट है तो इसको 4 देना चाहिए, लेकिन ये 3 से भी कम दे रही है। तो इसका मतलब है इसकी बैटरीज डेड हो चुकी हैं। ये आप देख सकते हैं, दूसरे की भी यही सूरत हाल है, दोनों बैटरीज इसकी डेड हो चुकी हैं। होता ही है कि हमारे घरों में ये पड़ी रहती हैं, हम इसको रिचार्ज नहीं करते। 6 माह 8 माह जब पड़ी रहती है तो इसकी बैटरीज डेड हो जाती हैं। अभी हम इसकी बैटरीज को तब्दील कर लेते हैं, नई बैटरीज लगा लेते हैं।
आपने कोशिश ये करनी है कि सेम वोल्ट की होनी चाहिए और साइज़ भी सेम होना चाहिए। इसके दोनों पॉइंट ऊपर से थोड़े से आपने साफ कर लेने हैं क्योंकि ये न्यू होती है। आपने इसके पॉइंट को ऐसे कर लेना है कि इसके ऊपर सोल्डिंग वगैरह अच्छे तरीके से हो जाए। इस तरीके के साथ आपने इसको सोल्ड कर लेना है। अभी हम इस दूसरी को उतार लेते हैं, इसकी जगह भी न्यू लगाते हैं। तो दोस्तों मेरी कोशिश ये होती है मैं आप लोगों के लिए अच्छी से अच्छी वीडियो लाता रहूँ। और आप दोस्तों ये रिक्वेस्ट है मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए और इसके साथ साथ जो न्यू लोग हैं वो मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि जैसे ही मैं आप लोगों के लिए कोई वीडियो लेके आऊँ फ़ौरन से उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। और दूसरी बात यह है कि मेरा जो चैनल है वो एजुकेशन के मतलब है, तो मेरी कोशिश यही होती है कि मैं एजुकेशन ही के मतलब आपके लिए वीडियोस लाता रहूँ, चाहे वो मालूमाती हूँ या इलेक्ट्रिक के मतलब हूँ। क्योंकि कुछ लोग इलेक्ट्रिक की वीडियो पसंद करते हैं, कुछ मालूमाती पसंद करते हैं। तो मेरी कोशिश यही होती है कि आपके लिए दोनों किस्म की वीडियोस लाता रहूँ। या आपने इस तरीके के साथ इसको सोल्ड कर लेना है। ये आप देख सकते हैं बैटरी के ऊपर भी लिखा हुआ है 4 वोल्ट 0.8 अहम। ये आप देख सकते हैं जैसे मेरे हाथ सेंसर के ऊपर लगा फ़ौरन से ऑन हो गई है। ये आप देख सकते हैं ये लाइट ऑन हो, जैसे हम इसके बटन को ऑन करते हैं, ये कि सेंसर वाली है, जैसे हम इसको ऑन करते हैं फ़ौरन से ये ऑन हो जाती है। तो जो इसके अंदर प्रॉब्लम थी वो हमारी सॉल्व हो चुकी है। अभी हम इसको बंद कर लेते हैं। जहाँ जहाँ से आपने स्क्रू उतारे थे आपने उसी जगह पे लगाने हैं। दोस्तों इसके साथ साथ मैं आपसे ये भी रिक्वेस्ट करूँगा, क्योंकि ये इलेक्ट्रिक का काम है तो इंतहाई एहतियात के साथ आपने करना है। हमेशा आपने प्लास्टिक की चेयर या लकड़ी की चेयर के ऊपर बैठ के काम करना है और कोशिश ये होनी चाहिए कि आपके पाँव में प्लास्टिक की जूती होनी चाहिए। हमेशा लकड़ी के स्टूल वगैरह के ऊपर काम करें। ये आप देख सकते हैं हमारी लाइट बिल्कुल ठीक हो चुकी है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई है तो ज़रूर लाइक कीजिए। इसी के साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।